हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करता आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज के लिए माजरत, हमारा लेट बहुत ज़्यादा हमारा व्लॉग बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है। फुल रात है बाहर और मैंने उधर से लाइट ऑन की हुई है बाहर वाली। ये इनके आगे पर्दा था, बिल्कुल खामोशी है। ये देखिए, ये गंजा टकला ऊपर है। ये हमारे चकोरे हैं। नहीं उठो, नहीं उठो। इसमें देखने तो कोई अंडा तो नहीं। इस टाइम में ख्याल से कोई दिखता है, मगर अब नहीं उठो, कुछ नहीं बोलता मैं। होय होय। ये देखे माशाल्लाह हमारे दोनों कबूतर इनके पीछे। हेलो, अभी तो इसको कुछ बोला भी नहीं है। ये देख लेते हैं पैरट्स और तोते पैरट्स ही, यहाँ पैरट्स। ये देखें, ये इनकी छोटी प्लाई की हुई है। ये रहे पैरट्स और बाकी मुर्गियाँ शुर्गियाँ ये है सारी। और हमारा वाइट मुर्गा मुंगरे, ये है मुंगरे। एक मुंगरा ये है, एक मुंगरा ये एक ये वाला, एक ये वाला। और हमारी मोरनी वाली मुर्गी वो है, जिसको मैं मोरनी बोलता हूँ। मैं इधर आ रहा हूँ चूज़ों के पास। आज लोग कम देर का बनाएंगे, मैंने कितना लंबा नहीं बनाएंगे, बड़ा नहीं बनाएंगे। ये देखो भाई, सारे चूजे ये बैठे हैं सारे। एक बार इनको उठा देते हैं ताकि ये फ्रेश हो। दोस्तों आगे जब मैं आया था सुबह तो खैर नहीं, जब मैं आगे आया था हमारी ये वाली मुर्गी ना, बस अल्लाह ही तौबा आ गया। समझ आए क्या हुआ था इसको। ये बहुत सीरियस हालत में थी। उधर पड़ी थी इस जगह पे जहाँ पे ये खड़े हुए हैं ना, ये रुके उस कोने में ही समझ लें, उधर पड़ी थी। इसकी बेचारी की हालत बहुत ख़राब थी। इसने बेचारी ने कुछ नहीं खाया था, दाना इधर लेके पड़ा था। पानी मैंने इसको पास किया है, इसने नहीं पिया। मैंने थोड़ा सा दाना डाला, ऊपर से पानी डाला, फिर दाना डाला, पानी डाला, मैंने भिगो के यानी कि इसको मैंने डाला माशाल्लाह, फिर इसने खाया है। और अब हमारी ये मुर्गी बहुत ज़्यादा बेहतर है पहले से। जल्दी से ठीक हो जाओ, इतनी प्यारी तुम मुर्गी हो, फिर भी तुम्हें मसला है। जल्दी से ठीक हो जाओ तुम। चल, ये क्या कर रहा है भाई? बड्डे मुर्गिया, वो बड्डे मुर्गिया बोला। देखिए ऊपर बैठे हैं। ये मैंने होशियार जाले इतने ज़्यादा लग गए हैं। ये देख भाई, ये रही हमारे सामने हमारी चकोश। ये सामने, ओए बाहर नहीं आना। एक तो उधर घुस गई, एक ये गुजर गई। ये ओए ला, तुम लोगों ने अंदर जाना है और बाहर नहीं आना। एक ये सामने, एक और है उधर। इनको मैं बंद कर देते हैं, डिस्टर्ब नहीं करते, जाना इनके आगे है। पहले मैंने इनको पहले डाल दिया था, बच्चे भी हमारे बंद था, कुछ भी बंद था। तो मैंने इधर आई हूँ, मैंने खोला, मैंने कहा व्लॉग बनाना ही पड़ेगा, व्लॉग नहीं मिस करना। कि मैंने आगे सारे दरवाजे शरवाजे खोले हैं, विंडो खोली है। मैंने आपको अब दिखा दिया, ये तो मैंने आपको दिखा दिए। बस रैबिट्स और डक्स सिर्फ रह गई हैं। डक्स मैं आपको रैबिट्स की तरफ दिखाऊंगा, रैबिट उनकी तरफ नहीं मैं आपको दिखाऊंगा। हटो, आधा खोलते हैं, बाहर चलते हैं। ये देखिए, अब ये मैंने फुल बंद कर लिया है। 2 मिनट लग गए तकरीबन मुझे। फिर अपने जा रहा हूँ डक्स के पास। ये देखे फुल रात है। अगर आपको शक है कि सुबह है, तो सुबह नहीं है, फुल रात है। मैं आपको यहाँ भी सिखाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज टाइम बिस्मिल्लाह।
बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हेलो, चुप चुप, बिल्कुल चुप, खामोश। क्या है? ये है दोनों इस जाली के आर पार। ये देखें, ये बाल पड़े हुए हैं। कहीं किसी ने बच्चे तो दिए होंगे। नहीं, बच्चे तो नहीं दिए। ओए, बाहर नहीं जाना। कोई बाहर चल तो नहीं गया? नहीं, बाहर तो कोई नहीं गया अब तक। इधर बैठता हूँ मैं। क्या है यारो? छोटे मत बच्चों। ओए, कहाँ जा रहे हो? इस वक्त में जाओ, कोई बिल्ली से खा जाएगी तुम्हें। प्यारे बच्चे, प्यारे बच्चे, प्यारे बच्चे। ये देखने भाई, मुझे पंजा नहीं मार रहा। इसका हम साथ में लगा सकता हूँ, मगर इसको पकड़ने ही नहीं वाला, ये मारता है। बेटा, तुमने ये बच्चे दे दिए, अब तो तुम सोच ही नहीं रही। तुम्हें इतना सा भी आइडिया नहीं है कि मैंने और बच्चे देने हैं। एक अदद बच्चा दे दो, एक और दे दो। इतनी भी शर्म नहीं है तुम्हें। बेचारे 2 अकेले बच्चे हैं, एक और दो बच्चा। 2 तुम दो, नहीं 5 तुम दो, 5 तुम दो 10, और 5 तुम दो 15, और 5 तुम दो 20। हमारे 20 बच्चे हो जाएंगे। अगर 6 दे दो, 5 6 24 बच्चे होंगे। ये तो दे 10 फिर होंगे। हमारी खरगोशनियाँ कितनी हैं? याद भूल गया। 1 2 और ब्लैक 3 और 4 खरगोशनियाँ हमारी, यानी कि फीमेल हमारी 4 है। ये चारों 10 बच्चे थे, 40 बच्चे। माशाल्लाह, वाह, कितना प्रॉफिट होगा हमें। फिर तो इनके लिए जगह भी कम हो जाएगी, जगह फिर और लेनी पड़ेगी। इनको हम सेल कर देंगे। इतने हमने क्या करनी है, हमारे किसी काम कर रहे हैं इतने। मैंने इसको लॉक कर दिया, वो भी एक बार देख लेते हैं। डक्स वाला भी फुल लॉक है कि नहीं? लॉक है भाई, लॉक है। बोला, अब मैंने उधर लाइट ऑन की हुई थी, वो बंद कर देते हैं। फिर चलिए दोस्तों, आज का हमारा व्लॉग यही खत्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब फॉलो कीजिए। अल्लाह हाफिज़। रात का वक्त है फुल।